आइडेंट फैक्टर का जोड़ा है जी, ये तकरीबन 9, ठीक है जी। 7 स्प्लिट की फीमेल क्वालिटी का जोड़ा है, मेल फीमेल की गारंटी है। करवा रहा हूँ जी, ये ले ग्रेडिंग मैंने 7 पेयर है। ये व्हाइट का मेल आ गया, माँ बाप है ये भाइयों को भी 6 घंटी के 7 पेयर है जी। कनौर के स्प्लिट में से निकल भाइयों को मिलेगा 60। सिर्फ ये डील 5 जोड़े, ग्रे का मेल है, स्प्लिट इनो है, 10,000 रुपए की डील है। सिर्फ और सिर्फ 7 टॉप क्वालिटी के पेयर है, 2 ब्रीडर पेयर है, ब्रीडर जोड़े माशाल्लाह जी। पिछले साल 45,000 रुपए का जो इसमें ब्लू टर्कवाइज भी आपको आया चिकनौर, उसमें से निकले हुए पेयर की जो मैंने क्वालिटी आपको। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका होस्ट आपका दोस्त राना असद आपकी खिदमत में हाजिर है जी, न्यू डील्स के साथ। आज इंशाल्लाह आपको डीएनए के साथ जोड़े मिलने वाले हैं, टॉप क्वालिटी के जोड़े मिलने वाले हैं और बिग बर्ड में हर वैरायटी आपको डीएनए के साथ मौजूद है जी, वो भी आपको मिलेंगे। सन कनौर के ब्रीडर जोड़े डीएनए के साथ, येलो शादी कनौर, स्प्लिट ब्लू सन, स्प्लिट सन चिक कनौर, स्प्लिट सन चिक कनौर के भी डीएनए के साथ जोड़े आपको मिलेंगे। उसके बाद जो है ना, जो सिंपल जोड़े होते हैं जिसको सन चिक कनौर के, और उसके अलावा जो ब्लू टर्कवाइज के ब्रीडर जोड़े डीएनए के साथ वो भी आपको मिलेंगे। इसके अलावा कुछ डीलें आपको दिखाती हैं। डीलें शुरू करने से पहले भाइयों से गुजारिश है, वीडियो को पूरा देखना है, एंड तक देखना, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना है और आगे अपने भाइयों को शेयर करना है, ताकि आपका असद भाई मजीद अच्छी अच्छी डीलें बनाता रहे और आपके सामने पेश करता रहे। चलते अपने टॉपिक की तरफ आपको दिखाते हैं डीलें। उससे पहले नंबर और लोकेशन बताता हूँ जी। नंबर है जी 0324 44 92 311। दाना असद मेरा नाम है, कार्गो ऑल ओवर पाकिस्तान है। बिस्मिल्लाह करते हैं, आ जाए भाइयों को दिखाते हैं कुछ डीलें और उनके देते हैं मुनासिब रेट। बिस्मिल्लाह करते हैं जी। सबसे पहले भाइयों के लिए ले आए जी एक पेयर, टॉप क्वालिटी का पेयर आ गया जी, क्वालिटी पे नो कॉम्प्रोमाइज, ठीक है जी। ये माशाल्लाह पेयर की जो मैंने क्वालिटी आपको दिखा रहा हूँ, ये देखें जी, पॉसिबल सन चिक ओनली पेयर। इसमें चांसेस हैं, इसमें आपको सन चिक कनौर के बच्चे आ जाएंगे, ये पॉसिबिलिटी पे है, ठीक है। वैसे आप सिंपल जोड़ा इस टाइम इसका जोड़ा हुआ है, जो है पाइनएप्पल का जोड़ा इस टाइम 18,500 रुपए का बिक रहा है। आपके भाइयों के लिए डिस्काउंट करके 17,500 रुपए का जोड़ा मिलेगा फाइनल, पॉसिबल सन चिक कनौर। अगर इसमें निकल आता सन चिक कनौर, वो भाईजान आप लक है, आपका लक हो जाएगा, ये पॉसिबिलिटी पे है। अगर निकल आता भाईजान आपके एक पीस ही 30-35,000 रुपए का पीस इसमें से निकल आएगा जी, ये पॉसिबिलिटी पे है। इसमें कंफर्म जोड़ा भी पड़ा हुआ है, डीएनए के साथ जोड़ा मिलेगा सिर्फ भाइयों को 17,500 रुपए का फाइनल जी। फाइनल रेट बता रहा हूँ, इसमें कमी पेशी कोई नहीं है भाई, क्योंकि आपको पता है माल शार्ट है। इस टाइम कनौर के जितने भी रेट हैं माशाल्लाह अप जा रहे हैं जी। ये आपको 17,500 रुपए का जोड़ा मिल जाएगा जी माशाल्लाह। जिस भाई को चाहिए स्क्रीनशॉट लेके मुझे इसका सेंड कर सकता है। पॉसिबल चाहिए या कंफर्म चाहिए वो भी आपको मिल जाएगा। उसके बाद डील नंबर आपको दिखाते हैं दूसरी माशाल्लाह। ये भाईजान चेक करवाएं जी, स्प्लिट सन चिक कनौर 110% गारंटी के साथ पेयर है, ठीक है। मैं इसका 25-30 हजार नहीं मांगने वाला, आप उसकी क्वालिटी, उसकी शाइनिंग, प्योर सन चिक कनौर आपको लगेगा जी। वीडियो आप चेक कर सकते हैं जी, प्योर सन चिक लग रहा है इस टाइम। आप चेक करें इसकी क्वालिटी, परों पे चेक करवाएं। ये इसके माँ बाप से पाइनएप्पल इनटू सन चिक कनौर, उसमें से निकले हुए ये पेयर है, कंफर्म पेयर है, डीएनए के साथ मिलेगा। ना 25 ना 30, सिर्फ 22,500 रुपए का ये जोड़ा मिलेगा। जोड़े पे नो कॉम्प्रोमाइज, जोड़े पे नो कॉम्प्रोमाइज, ठीक है। ये फाइनल रेट है 22,500 का जोड़ा मिलेगा। इसमें 110% गारंटी के साथ निकलना ही निकलना है, क्योंकि इसके जो पेरेंट्स मैं आपको बता रहा हूँ, सन चिक कनौर का मेल था, ठीक है, पाइनएप्पल की फीमेल थी, उसमें से ये पेयर निकला हुआ है, कंफर्म है। और अलग अलग माँ बाप के हैं भाई, एक माँ बाप के नहीं, अलग अलग माँ बाप की है। सिर्फ 22,500 का पेयर मिलेगा डीएनए के साथ, मुनासिब रेट। और इसमें भाइयों को इस टाइम भाई ये 3 से 4 पेयर मौजूद है जो कंफर्म है। पॉसिबल वाले भाईजान वो सिंपल लेंगे तो 18,000 रुपए का, पॉसिबल 7,500 रुपए का डीएनए के साथ वो भी आपको मिल जाएगा। डील नंबर 2 है जी, कॉम्प्रोमाइज आपके साथ फिर भी थोड़ा सा कर लिया जाएगा जी माशाल्लाह जी। उसके बाद डील नंबर 3 चेक करवाते हैं, हमारे पास क्या है जी, येलो शादी कनौर, जिसका मैजिक है और माशाल्लाह जी माशाल्लाह। हाई रेड फैक्टर में, डार्क कलर में, बेहतरीन क्वालिटी, A+ क्वालिटी, कार्गो पूरे पाकिस्तान में बेफिक्र होकर मंगवाएं। ये कंफर्म स्प्लिट ब्लू है, इसमें ब्लू टर्कवाइज के बच्चे भी आपको इंशाल्लाह आएंगे। तो इसकी आप टेलें चेक करवाएं, मेरे कैमरामैन चेक करवा सकता है। इसके जो आपको पर वगैरह नजर आ रहा है, इसकी टेलें हैं हल्की फुल्की ब्लू शेड क्यों मार रही है, क्योंकि ये कंफर्म स्प्लिट ब्लू है, इसमें ब्लू टर्कवाइज भी आपको आएंगे ना। मैं इसका भाईजान आपसे कोई 15,000 ना 18, सिर्फ भाइयों को मिल जाएगा 16,500 रुपए का जोड़ा मिलेगा। ये देख लें, स्प्लिट ब्लू ओनली सिर्फ 16,500 का जोड़ा मिलेगा। जोड़े की क्वालिटी आप चेक करवाएंगे माशाल्लाह। दोबारा पेयर की क्वालिटी चेक करवाए हमारा कैमरामैन, पेयर की क्वालिटी को चेक करवाई जाए। 16,500 का जोड़ा मिलेगा डीएनए के साथ, फाइनल रेट माशाल्लाह जी। कार्गो पूरे पाकिस्तान में है जी।
माशाल्लाह डील नंबर माशाल्लाह 4 आ गई है जी। माशाल्लाह चेक करवाते हैं जी। ये ले डील नंबर 4 जावा ते शावा जी। माशाल्लाह माशाल्लाह भाईजान पिछले साल 45 हजार रुपए का जोड़ा है, जो इस टाइम 4500 3500 का इस टाइम सेल हो रहा है जी। भाइयों के लिए ये ऑफर लगा दिया, 3 जोड़े सिर्फ और सिर्फ भाइयों को 10,500 रुपए के मिलेंगे। फाइनल रेट 10,000 रुपए के हो जाएंगे। कार्गो पूरे पाकिस्तान में हो जाएगा। 10,000 रुपए के 3 जोड़े फोन जावा के लगाए और इसमें से अल्लाह करे आपको इसमें से ना पेस्टल के पीस भी निकल आए जी। ठीक है जी, कंफर्म जो आप माशाल्लाह आप चेक कर सकते हैं जी। भाइयों के लिए बेहतरीन डील मैंने बता दिया, इसमें पेस्टल के पीस भी निकल आते हैं। सिर्फ 10,000 रुपए के 3 जोड़े मिलेंगे। क्वालिटी चेक करवाई जाए दोबारा जी। माशाल्लाह जी 3 जोड़े 10,000 रुपए की डील में माशाल्लाह कार्गो पूरे पाकिस्तान में। कराची में जिस भाई को चाहिए, कराची के जिस ब्रोकर को रेट चाहिए वो भी आपको इंशाल्लाह मिल जाएंगे। ये आपको 10 12 15 20 पेयर भी मिल जाएंगे। सिर्फ 10,000 रुपए के 3 जोड़े मिलेंगे जी। उसके बाद माशाल्लाह रेड पाई डव डायमंड पाई डव के पेयर आ गए हैं जी। 3 जोड़े सिर्फ 4500 रुपए के। एक जोड़ा लेंगे तो 1500 रुपए का, 3 जोड़े 4500, 4,000 रुपए के 3 जोड़े फाइनल दे दूंगा जी। जिस भाई को चाहिए राब्ता कर सकता है। मेल फीमेल कंफर्म होंगे, बड़े जोड़े होंगे और लोकेशन लो शालामार बाकी है जी। माशाल्लाह जी सिर्फ और सिर्फ भाइयों को मिल जाएंगे 4,000 रुपए के 3 ब्रीडर जोड़े। माशाल्लाह जी डायमंड पाई डव और रेड पाई डव के। माशाल्लाह उसके बाद यार तुसी तो चुप कर जाओ। माशाल्लाह उसके बाद डील नंबर हमारे पास माशा 6 आ गई है जी। 6 में हमारे पास गोल्डियन कॉमन गोल्डियन है और लटीनो गोल्डियन है। माशाल्लाह जी चेक कर सकते हैं जी। टॉप क्वालिटी के पेयर है, 2 ब्रीडर पेयर है। ना 14,000 ना 15,000, सिर्फ 13,500 रुपए के दोनों पेयर मिलेंगे। ठीक है 13,500 रुपए इसके मिलेंगे। कार्गो आपका होगा, डिब्बे के पैसे आपने देने हैं। 13,500 में पेयर मिल जाएंगे दोनों, लटीनो का और कॉमन का। ब्रीडर जोड़े होंगे, मेल फीमेल की गारंटी होगी, 110% गारंटी के साथ जोड़े दूंगा भाईजान। दोनों मेल दोनों फीमेल नहीं होती। अक्सर क्या करते हैं दोनों मेल भेज देते हैं या फीमेल भेज, लेकिन हम नहीं ऐसा करेंगे। सिर्फ सिर्फ भाइयों को 13,500 में 2 जोड़े, एक कॉमन एक लटीनो का जोड़ा मिलेगा। कार्गो पूरे पाकिस्तान में है जी। माशाल्लाह उसके बाद एक बहुत ही प्यारी डील आ गई है, कॉकटेल की डील आ गई जी। माशाल्लाह जी माशाल्लाह जी चेक कराएं जी भाइयों को। ये कॉमन व्हाइट का ब्रीडर जोड़ा और माशाल्लाह भाइयों को चेक करवाने लगाऊं जी। उसका साथ बच्चा भी माशाल्लाह टेम बच्चा, जो हमने खाली बच्चा ये ले जी। माशाल्लाह चेक करें जी। सिर्फ बच्चे खाली कितने का सेल किया जी? 3500 का 3,000 रुपए का सेल किया है। माशाल्लाह ये डील माशाल्लाह ये बच्चे के साथ डील आ गई है जी। ये बच्चा इसका और ये साथ इसके पेरेंट्स दे देंगे भाईजान। सिर्फ भाई को डील देने जा रहे हैं सिर्फ 10,000 रुपए की। 10,000 रुपए की डील माशाल्लाह जी। बच्चा और जोड़ा 10,000 रुपए की डील है। सिर्फ 9,500 रुपए फाइनल दूंगा। कार्गो पूरे पाकिस्तान में है जी। उसके बाद नीचे माशाल्लाह चेक करवा सकते हैं। पर्ल की फीमेल है, ग्रे का मेल है, स्प्लिट इनो है। इनो के बच्चे भी निकालता है। ठीक है पर्ल के भी और ग्रे के बच्चे, 3 किस्म के बच्चे आएंगे। सिर्फ भाई को फाइनल रेट मिलेगा 4500 रुपया। नीचे लबर की डील, बहुत ही प्यारी डील जिसमें येलो ग्रीन व्हाइट रेड क्रीमिनो डकिनो। सिर्फ ये डील 5 जोड़े हैं। 5 जोड़े सिर्फ मिलेगा 8,500 रुपए के 5 जोड़े मिल जाएंगे। और माशाल्लाह जी इसके अलावा इंशाल्लाह आपको बिग बर्ड दिखाते हैं जी। बिग बर्ड के बनने से पहले भाइयों से गुजारिश है कि वीडियो को आपने बस पूरा देखना, लाइक करना, शेयर करना है। उसके अलावा मेरे पास टेम काठे, टेम रा, डीएनए के साथ कनौर के जोड़े भी आपको मिलेंगे। चलते हैं आगे बढ़ते हैं जी, आपको दिखाते हैं पूरी वीडियो आ जाए जी। उसके बाद माशाल्लाह बिग बर्ड में सबसे पहले हमारे पास आ गया जी ब्लैक फुट ब्लैक फेस का पेयर। टॉप क्वालिटी का पेयर है, अंडों बच्चों की गारंटी के साथ, डीएनए के साथ। सिर्फ भाइयों को मिलेगा 60,000 रुपए का फाइनल जी। माशाल्लाह जी टॉप क्वालिटी के साथ पेयर है जी। अंडों बच्चों वाला जोड़ा है जी और सिर्फ 60,000 रुपए का जोड़ा मिलेगा जी। माशाल्लाह जी और बॉक्स में भी माशाल्लाह इन आउट हो रहा है जी और ब्रीड की गारंटी है माशाल्लाह हमारी। सिर्फ 60,000 रुपए का फाइनल मिलेगा डीएनए के साथ। टॉप क्वालिटी है, ब्लैक फुट ब्लैक फेस ब्रीडर है। माशाल्लाह आप चेक कर सकते हैं जी। माशाल्लाह आप चेक कर सकते हैं जी। ये माशाल्लाह एक पेयर आया जी कंफर्म जो है ना संचिकनो के स्प्लिट का पेयर है जी। सिर्फ भाइयों को मिल जाएगा 22,500 का जोड़ा मिलेगा जी। माशाल्लाह जी डीएनए कहेंगे डीएनए के साथ मिलेगा 22,500 का जोड़ा मिलेगा। कंफर्म संचिकनो के स्प्लिट में से निकले हुए पेयर है। विजुअल टू स्प्लिट का पेयर है जी। माशाल्लाह सिर्फ भाइयों को मिल जाएगा 22,500 का जी। फिर भी थोड़ी सी कमी पेशी कर दी जाएगी। डीएनए के साथ मिलेगा। जो भाई इंटरेस्टेड है वो राब्ता कर सकते हैं जी। माशाल्लाह कार्गो भी पूरे पाकिस्तान में अवेलेबल है जी। इसके बाद जी माशाल्लाह उसके बाद हमारे पास माशाल्लाह ये पट्ठों से तैयार हुए रेडी टू ब्रीड पेयर जिसको हम कह सकते हैं जी। ये तकरीबन 9 पीस है, 4 जोड़े, एक मेल या फीमेल है एक्स्ट्रा है जी। सिर्फ ये डील है भाइयों के लिए, 9 पीस की डील है। ये आपको माशाल्लाह ब्लैक फेस ही लग रहे होंगे जी। माशाल्लाह आप चेक कर सकते हैं जी। तो क्वालिटी ये पेयर है माशाल्लाह। ग्रे कलर है, ये तो कलर मिलता भी नहीं है माशाल्लाह जी।
सिर्फ ये स्प्लिट हो गो भी है, स्प्लिट ब्लैक फेस ब्लैक विंग के पेयर है माशाल्लाह जी। ये तकरीबन 4 पेयर, एक मेल या फीमेल एक्स्ट्रा जी। ये डील सिर्फ भाई को मिल जाएगी 20,000 रुपए की। 20,000 रुपए की डील बता रहा हूँ, फिर भी मैं अपने चैनल के हवाले से कमी पेशी कर लूंगा जी। इसमें चाहिए रब्ता कर सकते हैं जी माशाल्लाह जी। क्वालिटी ये प्लस है जी माशाल्लाह, क्वालिटी पे नो कॉम्प्रोमाइज माशाल्लाह जी। सिर्फ और सिर्फ भाइयों को जी 20,000 रुपए की डील है, मैं फिर भी थोड़ी सी कमी पेशी करके दे दूंगा जी माशाल्लाह जी, जो भाई इंटरेस्टेड है इस डील में। उसके अलावा माशाल्लाह हमारे पास ये आपको एक मैं पेयर की क्वालिटी चेक करवाने लगा हूँ जी माशाल्लाह। ये लें जी, ये एक पेयर आया जी माशाल्लाह ग्रीन का जी, ग्रीन कंफर्म ब्लैक फेस का पेयर है जी माशाल्लाह जी। आपको चेक करवा रहा हूँ जी, ये लें जी, ब्लैक फेस का पेयर आ गया जी, डार्क कलर में है जी। और सिर्फ भाइयों को ये ब्लैक फेस का जोड़ा जी, ब्लैक फेस टू ब्लैक फेस का जोड़ा है जी माशाल्लाह जी। रेडी टू ब्रीड पेयर है, सिर्फ भाइयों को मिल जाएगा जी 14,000 रुपए का जोड़ा मिलेगा जी, 14,000 रुपए का जोड़ा मिल जाएगा जी, ये वाला जी, ठीक है जी माशाल्लाह। उसके बाद माशाल्लाह एक हमारे पास होगा कंफर्म स्प्लिट ब्लैक फेस ब्लैक विंग का मेल है जी, ठीक है, होगो स्प्लिट में है जी, ठीक है जी। साथ स्प्लिट की फीमेल है जी, ठीक है। ये सिर्फ भाई 8,000 रुपए का जोड़ा मिलेगा जी, ये वाला कॉम्प्रोमाइज नहीं है इसमें, माँ क्वालिटी ये प्लस है जी। तो क्वालिटी का पेयर आ गया जी माशाल्लाह, अंटीक कलर है माशाल्लाह, डैम्बो होगोरोमो है जी माशाल्लाह, चेक कर सकते हैं। सिर्फ 8,000 रुपए का ये जोड़ा मिल जाएगा जी माशाल्लाह जी। मेल फीमेल की गारंटी है, ब्रीडर जोड़ा लगा हुआ जोड़ा है जी। उसके बाद ये ब्लू टर्कवाइज सैनिमल का पेयर आ गया जी, टॉप क्वालिटी का जोड़ा है जी, ब्रीडर जोड़ा लगा हुआ जोड़ा है, डीएनए के साथ मौजूद है। सिर्फ भाई को 45,000 रुपए का जोड़ा मिल जाएगा जी, टॉप क्वालिटी का जी। मेल टे फ्लाइंग हर चीज ओके है, ब्रीड की गारंटी के साथ पेयर है जी माशाल्लाह, चीज चेक कर सकते हैं, कॉम्प्रोमाइज नहीं है, अच्छी क्वालिटी के साथ जोड़ा है जी। सिर्फ 45,000 रुपए का पेयर मिल जाएगा जी माशाल्लाह जी। प्लम हेड के पट्ठों का पेयर आ गया जी माशाल्लाह, टॉप क्वालिटी का पट्ठों का पेयर है जी। सिर्फ भाई को जी 6,000 रुपए, सिर्फ 5,500 रुपए का मिल जाएगा जी पेयर माशाल्लाह जी। 6,000 इसकी डिमांड है, 5,500 रुपए का फाइनल है पट्ठों का जोड़ा, सिर्फ 5,500 रुपए का जोड़ा मिलेगा जी माशाल्लाह जी। टॉप क्वालिटी का पेयर आ गया जी पट्ठों का, सिर्फ 5,500 रुपए का जोड़ा मिल जाएगा जी माशाल्लाह जी। इसके पेरेंट्स भी पड़े हुए हैं, पेरेंट्स जिसको चाहिए वो भी मिल जाएंगे माशाल्लाह। ये 5,500 रुपए का जोड़ा मिलेगा जी। अब इनके आपको पेरेंट्स भी दिखाते हैं जी माशाल्लाह जी। ये इनके पेरेंट्स आ गया जी माशाल्लाह, डार्क कलर के हैं जी माशाल्लाह, क्या कर सकते हैं जी, ए प्लस क्वालिटी। वो इनके बच्चे थे जी, वो बच्चों का पेयर है, ये बड़ा पेयर है, वो इनके माँ बाप है। ये पेयर आपको सिर्फ मिल जाएगा 9,000 रुपए का फाइनल जी, 9,000 रुपए का फाइनल जोड़ा मिल जाएगा जी माशाल्लाह जी। कार्गो भी पूरे पाकिस्तान में है जी माशाल्लाह, टॉप क्वालिटी का पेयर है जी, लगा हुआ पेयर है, इसी के बच्चे हैं माशाल्लाह, 3 से 4 बच्चों की एवरेज भी है जी माशाल्लाह जी। ये लें, ये आपको 9,000 रुपए का जोड़ा मिल जाएगा जी माशाल्लाह, फिर भी कमी पेशी हो जाएगी माशाल्लाह। ये व्हाइट का मेला आ गया जी माशाल्लाह, टॉप क्वालिटी का मेला आ गया जी। और उसके बाद ये माशाल्लाह येलो की फीमेल आ गया जी, कन्फर्म माशाल्लाह पेयर है जी। सिर्फ 55,000 इसकी डिमांड है, 52 का पेयर मिलेगा जी माशाल्लाह जी, कॉम्प्रोमाइज कोई नहीं है माशाल्लाह, अच्छी क्वालिटी के साथ पेयर है। ये फीमेल है और माशाल्लाह ये मेल आ गया जी, टॉप क्वालिटी का पेयर है जी माशाल्लाह जी, कार्गो भी हो जाएगा। और ये आपको मिल सिर्फ 50,000 रुपए का फाइनल दे दूंगा, कमी पेशी फुल करके, फुल प्यार मोहब्बत करके सर भाई आपको फुल प्यार मोहब्बत करके ये पेयर आपको दे देगा जी माशाल्लाह जी। सिर्फ आपको रेडी टू ब्रीड पेयर है जी, रेडी टू ब्रीड पेयर है कन्फर्म, और सिर्फ 50,000 रुपए का मिल जाएगा जी माशाल्लाह जी। ये ग्रे रिंग का पेयर पड़ा हुआ है, ब्रीडर पेयर है, सिर्फ 60,000 रुपए का पेयर मिल जाएगा जी, टॉप क्वालिटी का पेयर है, नेल फ्लाइंग हर चीज ओके है जी, ब्रीड की गारंटी के साथ पेयर है। सिर्फ 60,000 रुपए का फाइनल जोड़ा मिलेगा जी माशाल्लाह जी, टॉप क्वालिटी का जोड़ा जी माशाल्लाह, जोड़े पे नो कॉम्प्रोमाइज। ये लें भाईजान, सिर्फ 60,000 रुपए का जोड़ा मिल जाएगा जी, ये लें 60,000 रुपए का जोड़ा मिल जाएगा जी। उसके बाद माशाल्लाह ब्लू रिंग नेक का टॉप क्वालिटी का पेयर आ गया है, सिर्फ 52,000 रुपए का जोड़ा मिलेगा जी, ठीक है जी माशाल्लाह जी। 52,000 रुपए का फाइनल जोड़ा दे दूंगा, जिसमें को चाहिए रब्ता कर सकते हैं जी माशाल्लाह। चेक करें फीमेल क्या कर रही है जी, ये लें टॉप क्वालिटी का जोड़ा जी, 52,000 रुपए का जोड़ा मिलेगा जी माशाल्लाह जी। कार्गो भी पूरे पाकिस्तान में अवेलेबल है माशाल्लाह जी। ब्रीडर फीमेल आ गया जी, ग्रे रिंग नेक की टॉप क्वालिटी की, अफ्रीकन ग्रे इसको कह सकते हैं, ग्रे रिंग नेक तो मैंने वैसे कह दिया, अफ्रीकन ग्रे का एक
ब्रीडर पीस है, फीमेल है, मोल्ट पे है, थोड़ी डीएनए के साथ है। ठीक है, बड़ी फीमेल आपको पता है कि 1,90 2 लाख तक है। सिर्फ सिर्फ भाइयों को ये 1,50,000 रुपए की फाइनल मिलेगी। डीएनए मौजूद है, इस भाई को चाहिए। इसकी उम्र भी कम से कम 3 साल के करीब है, राउंड बाउंड 2.5 से 3 साल। ठीक है जी। और सिर्फ और सिर्फ 1.5 लाख रुपए की मिलेगी। और भी थोड़ा सा प्यार में कर दूंगा जी। मैं 1.5 लाख की पूरी नहीं दूंगा, फिर भी ये चेक कर सकते हैं माशाल्लाह आप। सिर्फ और सिर्फ 1.5 लाख रुपये मैंने बताया जी, डीएनए के साथ। माशाल्लाह हाई रेड फैक्टर का ब्रीडर जोड़ा आ गया जी, डीएनए के साथ आ गया जी। लगा हुआ जोड़ा है, सिर्फ और सिर्फ 65,000 रुपये का जोड़ा है जी, जो आपको मिलने जा रहा है 62,000 रुपये का फाइनल लूंगा डीएनए के साथ। हाई रेड फैक्टर का जोड़ा है जी माशाल्लाह, फीमेल अंदर है जी। और ये माशाल्लाह ये मेल बाइट था, दोनों अब बाइट आ गए हैं जी। सिर्फ और सिर्फ भाइयों को मिल जाएगा ये फाइनल 62,000 रुपये का जोड़ा मिलेगा जी माशाल्लाह जी। चेक कर सकते हैं, टॉप क्वालिटी का हाई रेड फैक्टर का जी, टॉप क्वालिटी का जोड़ा है जी माशाल्लाह जी। एक जोड़ा ये पड़ा हुआ जी मेरे पास, और दूसरा जोड़ा माशाल्लाह ये पड़ा हुआ हाई रेड फैक्टर में जी, लगा हुआ जोड़ा है जी, टॉप क्वालिटी का जोड़ा है जी माशाल्लाह जी। ये भी आपको 60,000 रुपये का ये वाला मिल जाएगा जी। वो जो फीमेल अंदर जा रही थी उसका डीएनए के साथ है, वो माशाल्लाह लगा हुआ फर्म जोड़ा है जी, वो आपको मिल जाएगा 62,000 रुपये का। ये मिल जाएगा 60,000 रुपये का जोड़ा जी माशाल्लाह जी। ठीक है जी, ये इसमें थोड़ा सा फिर भी कॉम्प्रोमाइज हो कर दिया जाएगा जी माशाल्लाह जी। माशाल्लाह जी भाइयों के लिए व्हाइट जावा स्प्लिट ओपल के पेयर हैं, इसमें ग्रे जावा के हैं, इसमें सिल्वर जावा के हैं, सारे माशाल्लाह से कन्फर्म ब्रीडर पेयर है, लगे हुए जोड़े हैं जी। इस भाई को एक पेयर चाहिए, एक पेयर मिलेगा 1,500 रुपये का। ठीक है, जो ज्यादा पेयर लेगा 1200 का पेयर मिलेगा। ठीक है, ठीक है, जो 10 12 15 पेयर लेगा वो 1100 के हिसाब से जोड़ा मिल जाएगा। 1100 के हिसाब से जोड़ा मिल जाएगा। 1100 का जोड़ा, 1100 का जोड़ा, 1100 का जोड़ा जी माशाल्लाह जी। भाइयों के लिए सेलें लगा दी हैं, 1100 का जोड़ा है जी। जो हमसे 15-20 पेयर लेगा 1,000 रुपये का जोड़ा दे देंगे फाइनल। ठीक है जी, टॉप क्वालिटी के लगे हुए जोड़े हैं जी माशाल्लाह जी, आप चेक कर सकते हैं माशाल्लाह जी। ये ब्रीडर पेयर एक आया है रिंगनेक का जी माशाल्लाह जी, मेरे को निकल की गाने भी है जी। ठीक है जी, चेक कर सकते हैं पेयर माशाल्लाह जी। सिर्फ भाई को मिल जाएगा ये 8,500 रुपये का जोड़ा मिलेगा जी। 8,500 रुपये का जोड़ा मिल जाएगा माशाल्लाह, टॉप क्वालिटी का जोड़ा है जी, A+ क्वालिटी है जी माशाल्लाह, चेक कर सकते हैं माशाल्लाह जी। एक पेयर आ गया जी, येलो कन्फर्म स्प्लिट का पेयर है जी माशाल्लाह, टॉप क्वालिटी का जोड़ा है जी। इसमें आपको येलो के बच्चे और ग्रीन रिंगनेक के बच्चे आएंगे। जिसके आज जो माँ बाप था येलो रिंगनेक इंटू ग्रीन रिंगनेक के, इसके पेरेंट्स थे माशाल्लाह जी। सिर्फ भाइयों को मिल जाएगा 14,000 रुपये का जोड़ा फाइनल जी। फाइनल 14,000 रुपये का जोड़ा मिलेगा जी। जिस भाई को चाहिए इंटरेस्टेड है वो रब्ता कर सकता है, कार्गो भी पूरे पाकिस्तान में अवेलेबल है जी माशाल्लाह जी। माशाल्लाह जी, उसके बाद हमारे पास ग्रीन रिंगनेक आ गया जी, बोलने वाला तोता आ गया जी माशाल्लाह जी माशाल्लाह, चेक कर सकते हैं जी माशाल्लाह जी। ये चेक कर सकते हैं जी, बोलने वाला तोता है जी, मियाँ मिठू बिल्ली की आवाज़ अल्लाह माशाल्लाह, टॉप क्वालिटी का पीस है जी। और माशाल्लाह फनी है जी माशाल्लाह, चेक कर सकते हैं। जो मैंने पहले पीस लगाया वो माशाल्लाह काफी अच्छा सेल हो गया है। ये सिर्फ बोलने वाला तोता है। चले सिर्फ फाइनल जो भाइयों को 20,000 रुपये का ये पीस मिलेगा जी, 20,000 रुपये का ये ले, बच्चों के साथ खेले जैसे मर्जी करे, 20,000 रुपये का पीस है ये ले, नो कॉम्प्रोमाइज, ये ले कदर में बिठाए जहां मर्जी लेके जाए, सिर्फ 20,000 रुपये का माशाल्लाह टेम तोता बोलने वाला आपको मिल जाएगा जी माशाल्लाह जी। हाई रेड फैक्टर फुल अच्छे साइज में ब्रीडर जोड़ा डीएनए के साथ, रोजीला रेड फैक्टर का अच्छा पेयर है, टॉप क्वालिटी का जोड़ा है, अंडों बच्चों की गारंटी के साथ जोड़ा है जी माशाल्लाह, टॉप क्वालिटी पे नो कॉम्प्रोमाइज। सिर्फ भाई को ये 45,000 रुपये का जोड़ा है, जो सिर्फ आपको मिल जाएगा 42 का जी माशाल्लाह जी। 42 का जोड़ा मिलेगा डीएनए के साथ, अंडों बच्चों की गारंटी के साथ, 110% गारंटी भी है माशाल्लाह, ब्रीड की गारंटी मैं दूंगा आपको। सिर्फ फाइनल आपको 42 का मिल जाएगा जी माशाल्लाह जी माशाल्लाह। उसके बाद ये एक पेयर हो रहा है जी माशाल्लाह, टॉप क्वालिटी का पेयर है जी माशाल्लाह, नेल टेल फ्लाइंग हर चीज ओके है, रोजीला माशाल्लाह, गोल्ड मेंटल का माशाल्लाह पेयर है जी माशाल्लाह। ये भी आपको पेयर 40,000 रुपये का पेयर माशाल्लाह, आपको 40,000 रुपये का फाइनल जोड़ा माशाल्लाह मिल जाएगा। टॉप क्वालिटी का जोड़ा है जी, A+ क्वालिटी है, डीएनए के साथ है। सिर्फ 40,000 रुपये का फाइनल जोड़ा मैं आपको दे दूंगा जी माशाल्लाह जी माशाल्लाह। इसके अलावा हमारे पास माशाल्लाह येलो शादी कनौर के माशाल्लाह, इसमें कन्फर्म स्प्लिट ब्लू के पेयर भी हैं मेरे पास, सिंपल भी हैं। ये आपको सिर्फ सिंपल रेट इसका सिर्फ मिलेगा 16,000 रुपये का जोड़ा डीएनए के साथ। 16,000 रुपये का फाइनल जोड़ा मिलेगा जी। ठीक है, जो स्प्लिट ब्लू है वो तकरीबन 1,000 रुपया ज्यादा है जी। कन्फर्म पेयर मिलेगा डीएनए के साथ माशाल्लाह जी माशाल्लाह जी। व्हाइट फेस का मेला आ गया है जी माशाल्लाह जी, चेक कर सकते हैं जी, व्हाइट फेस का मेल है जी।
और ये जो है ना व्हाइट फेस की पर्ल की फीमेल है जी माशाल्लाह। सिर्फ और सिर्फ भाइयों को ये फाइनल 4500 रुपए का जोड़ा मिल जाएगा जी फाइनल जी माशाल्लाह जी। माशाल्लाह जी उसके बाद हमारे पास एक लोरी का पेयर आ गया, टॉप क्वालिटी का पेयर आ गया जी माशाल्लाह जी। नेल टेल फ्लाइंग हर चीज ओके है जी, कॉम्प्रोमाइज कोई नहीं है, अच्छी क्वालिटी का पेयर है जी माशाल्लाह। चेक कर सकते हैं जी माशाल्लाह। ये ले अच्छी क्वालिटी का पेयर आ गया। सिर्फ और सिर्फ भाइयों को ये पेयर आपको मिल जाएगा सिर्फ और सिर्फ 95,000 रुपए का जी। 95,000 रुपए का जोड़ा है, डीएनए के साथ मिलेगा जी माशाल्लाह। हर चीज ओके है माशाल्लाह। अभी फीमेल नहा रही थी, आप चेक कर सकते हैं जी, फीमेल अभी नहा रही थी। ये है जी सिर्फ और सिर्फ भाइयों को 95,000 रुपए का जोड़ा माशाल्लाह। ये जोड़ा 95,000 रुपए का जोड़ा मिल जाएगा जी माशाल्लाह। हाँ माशाल्लाह भाइयों को चेक भी करवा रहे हैं, 95,000 रुपए का जोड़ा मिलेगा जी। ठीक हो गया जी माशाल्लाह। एक और लोरी का बेहतरीन क्वालिटी का जोड़ा आ गया जी, टॉप क्वालिटी का जोड़ा है, मेल फीमेल की गारंटी है, डीएनए के साथ जोड़ा है जी। ये आपको सिर्फ सिर्फ मिल जाएगा 90,000 रुपए का फाइनल है जी। 90,000 रुपए का फाइनल जोड़ा मिलेगा जी, डीएनए के साथ, टॉप क्वालिटी का जोड़ा है जी, बेहतरीन क्वालिटी के साथ है। सिर्फ और सिर्फ भाइयों को ये मिलेगा सिर्फ और सिर्फ 90,000 रुपए का डीएनए टॉप क्वालिटी का अंडों बच्चों की गारंटी के साथ, सिर्फ 90,000 रुपए का जोड़ा मिलेगा जी माशाल्लाह। उसके बाद हमारे पास ये भी एक रहा का कन्फर्म ब्रीडर जोड़ा पड़ा हुआ है जी माशाल्लाह जी। आप टॉप क्वालिटी का जोड़ा है जी। ये आपको सिर्फ और सिर्फ मिलेगा 35,000 रुपए का ब्रीडर जोड़ा, नेल टेल फ्लाइंग हर चीज ओके है जी माशाल्लाह। ओपन छोड़ा हुआ है जी मैंने, ये लें जी, नेल टेल हर चीज ओके है जी। सिर्फ और सिर्फ 35,000 रुपए का ये फाइनल मिल जाएगा जी। उसके बाद हमारे पास माशाल्लाह जी लव बर्ड आ गए हैं जी, वाइट के जी, वाइट के। सिर्फ और सिर्फ भाइयों को सिर्फ और सिर्फ मिलेगा 1500 का जोड़ा, 1500 का जोड़ा सेल लगा दी तो मैंने 1500 का जोड़ा है जी। 10 12 15 पेज जितने पेड़ भी पड़े हुए हैं जो भाई लेगा मुनासिब 150 और करके दे दूंगा जी। ठीक है जी, 1500 का वैसे एक जोड़ा है जी माशाल्लाह। टॉप क्वालिटी का ब्रीडर है, स्प्लिट ब्लू 2 के हैं और स्प्लिट इनो के हैं, मिक्स है, मिक्स कलर लव बर्ड मिक्स में है। सिर्फ और सिर्फ 1500 का जोड़ा मिलेगा जी माशाल्लाह जी माशाल्लाह। जैसे कि भाइयों को हर चीज के माशाल्लाह बिग बर्ड दिखाए हैं, डीले दिखाई हैं, बहुत ही प्यारी प्यारी डीले दिखाई हैं, और कन्फर्म स्प्लिट ब्लैक फेस के पेयर जो आपको दिखाए हैं डील में है। लव बर्ड की क्वांटिटी दिखाई है, डीएनए के साथ आपको सन कनौर के, उसके बाद ब्लैक फुट ब्लैक चिक्स के, सन चिक कनौर के, स्प्लिट सन चिक कनौर के, पाइनएप्पल कनौर के माशाल्लाह काफी क्वांटिटी में माशाल्लाह पेयर मौजूद है जी, और डीएनए के साथ पेयर आपको मिलेंगे जी माशाल्लाह। ये वीडियो को पूरा देखना है, एंड तक देखना है, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना है और आगे अपने दोस्तों को शेयर करना है, ताकि आपका अक्षर भाई इतनी मेहनत कर रहा है, क्यों कर रहा है, आप भाइयों के लिए, ताकि आप भाई हमें पसंद करते हैं, लाइक शेयर सब्सक्राइब करते हैं। बस एक लाइक का बटन दबाना है और सब्सक्राइब करना है जी, और आगे अपने भाइयों को शेयर करना है ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। और माशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए अल्लाह हाफिज। और व्हाट्सएप नंबर मोबाइल में दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, 0324 47 92 311 माशाल्लाह। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदा।